अस्सलाम वालेकुम। देखें, खांसी की कई अक़साम होती हैं और हर किस्म को मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया जा सकता है। कुछ अक़साम इसकी मुद्दत के लिहाज से बयान की जाती हैं, कुछ इसके महसूस करने या आवाज़ की बुनियाद पर, और कुछ तो एक बीमारी के तौर पर जानी जाती हैं। हम बात करेंगे मुद्दत के लिहाज से खांसी की अक़साम पर। नंबर एक पे जो खांसी होती है उसे हम एक्यूट कफ कहते हैं। ये खांसी अचानक शुरू होती है और 2 से 3 हफ्ते तक ये खांसी रह सकती है। और सब एक्यूट कफ ये किसी इन्फेक्शन के बाद बरकरार रहती है और 3 से 8 हफ्ते तक ये खांसी चल सकती है। क्रॉनिक कफ ये 8 हफ्ते से ज़्यादा रहती है और कभी-कभी इसे मुस्तकिल खांसी भी कहा जाता है। अच्छा, एक और इसकी किस्म है रिफ्रैक्टरी कफ। ये एक दायमी खांसी होती है जो इलाज के बावजूद भी ठीक नहीं हो पाती। बात करेंगे बलगम के लिहाज से खांसी की अक़साम की, जिसमें पहले नंबर पे प्रोडक्टिव कफ आती है, जिसे हम गीली या बलगमी खांसी भी कहते हैं। ये खांसी बलगम या थूक के साथ आती है। एक दूसरी इसकी किस्म नॉन प्रोडक्टिव कफ, जिसे खुश्क खांसी भी कहा जाता है, इसमें बलगम या थूक नहीं आता। आवाज़ और मखसूस हालत के लिहाज से खांसी की अक़साम के बारे में ज़िक्र करेंगे। हूपिंग खांसी या हूपिंग कफ, ये खांसी प्रोट्यूसिस नामी इन्फेक्शन की वजह से होती है और इसकी आवाज़ हूप जैसी होती है। बार्क वाली खांसी या बार्क कफ, ये आमतौर पर क्रोप की अलामत होती है और इसकी आवाज़ भौंकने जैसी होती है। सीटी जैसी खांसी, ये अक्सर तब होती है जब हवा की नाली ब्लॉक हो और ये इन्फेक्शन जैसा कि नज़ला जैसे दमा से जुड़ी हो सकती हैं। खांसी की अक़साम वक्त के लिहाज से भी मुख्तलिफ हो सकती हैं। दिन के वक्त की खांसी ये आम तौर पर दिन के वक्त ज़्यादा होती है और इसकी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। एक खांसी होती है जो कि रात को होती है, इसे नॉकटर्नल खांसी कहते हैं और ये अक्सर रात को ज़्यादा होती है, जिससे आपकी नींद में भी बहुत ज़्यादा खलल पड़ता है। कैए के साथ खांसी, ये ज़्यादातर बच्चों में देखी जाती है, जब वो इतनी शिद्दत से खांसते हैं कि उन्हें मतली आ जाती है या वो कै कर देते हैं। अब ये समझते हैं कि किन लोगों में खांसी के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। वो अफराद जो तंबाकू या दीगर नशा आवर अशिया का इस्तेमाल करते हैं, वैपिंग करने वाले अफराद, दायमी बीमारियों में मुब्तला अफराद, ख़ास तौर पर वो जिनकी बीमारी फेफड़ों या असाबी निज़ाम से मुताल्लिक हो, एलर्जी के शिकार अफराद, बच्चे, ख़ास तौर पर वो जो डे केयर या स्कूल जाते हैं, क्योंकि उन्हें ज़्यादा बीमारियां लगने का ख़तरा होता है। बात करेंगे खांसी की मुमकिना वजूहात पर, जिनमें शामिल है धुआं, तीखी खुशबुएं जैसा कि परफ्यूम या क्लीनर, धूल, पोलन और पालतू जानवरों के बाल। एक्यूट कफ जो है उसकी वजूहात क्या हो सकती हैं? उनमें फेफड़ों की बीमारियां, तेज़ाबियत या मैदे की बीमारी, नाक या गले की बीमारियां, दिल का दौरा यानी कि हार्ट अटैक या दीगर दिल की बीमारियां। ये तमाम मालूमात हमें खांसी की नौइयत और मुमकिना इलाज के बारे में वाज़ेह तस्वीर फराहम करती हैं। खांसी को कंट्रोल करने या कम करने के लिए हम सबसे पहले ये देखते हैं कि इसकी वजह क्या है। अगर खांसी किसी इन्फेक्शन की वजह से हो रही है तो मुमकिन है कि आपको एंटीबायोटिक या एंटीवायरल दवाइयाँ तजवीज़ की जाएं, लेकिन याद रखें कि ज़्यादातर वायरल खांसी के लिए एंटीवायरल दवा की ज़रूरत नहीं होती। अगर मसला GERD हो तो इसके लिए आपको ग़िज़ा में तब्दीलियों का मशवरा दिया जा सकता है या H2 ब्लॉकर दवाइयाँ दी जा सकती हैं।
पानी खांसी के लिए बहुत मुफीद साबित हो सकता है। पानी पीने से गले की खुश्की या जलन कम हो सकती है। इसके अलावा भाप लेने वाले आलात या गर्म पानी से नहाने के ज़रिए हवा में नमी शामिल करने से भी खांसी में आराम मिलता है। तंबाकू नोशी छोड़ना और दीगर जलन पैदा करने वाले अनासिर से बचना भी खांसी कम करने में मददगार साबित हो सकता है। इन अनासिर में दवाइयाँ, खुशबुएँ जैसा कि परफ्यूम या मोमबत्तियाँ, धुआं या एलर्जी पैदा करने वाले ज़रात शामिल हो सकते हैं। खांसी के लिए बहुत सी ओवर द काउंटर दवाइयाँ और सिरप दस्तयाब होते हैं, ख़ासतौर पर बड़ों के लिए। खांसी के कतरे या बटर स्कॉच जैसी मीठी चीज़ें गले की खराश में आराम देती हैं। इसी तरह गर्म मशरूबात जैसे चाय, ख़ास तौर पर अगर इसमें शहद शामिल हो, ये भी खांसी में आराम लाते हैं। 6 साल से कम उम्र बच्चों को खांसी की दवाएं उनके डॉक्टर की इजाज़त के बगैर नहीं देनी चाहिए। इन्फेक्शन से होने वाली खांसी से बचाव के लिए आप ये इक़दामात कर सकते हैं। फ्लू और नमूनिया की वैक्सीनेशन लगवा सकते हैं। बीमार लोगों से दूर रहें। अपनी आँखों, नाक और मुंह को छूने से गुरेज करें। हाथों को बार बार साबुन और पानी से धोएं या हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें। अगर आप या आपके बच्चे को कोई भी दायमी बीमारी हो तो आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करना चाहिए। अगर आपको या आपके बच्चे को मुसलसल खांसी हो और ये अलामात हों तो फ़ौरन अपने डॉक्टर से रब्ता करें। सांस लेने में शोर आना यानी सांस लेते हुए सीटी जैसी आवाज़ निकलना, 101.5 फ़ारेनहाइट से ज़्यादा बुखार या 2 दिन से ज़्यादा बुखार रहे, सर्दी लगे, बलगम गाढ़ा हो, ख़ास तौर पर पीला, सब्ज़ या खून वाला बलगम हो। अगर आपको खांसी हो और आपको ये महसूस हो कि आपका सांस रुक रहा है या आपको घुटन हो रही है या आपको खांसी के दौरान ज़्यादा खून आ रहा हो या सीने में शदीद दर्द हो तो आपको फ़ौरन इमरजेंसी अस्पताल जाना चाहिए। अगर आप समझते हैं कि मैंने आपको कुछ भी नया और अच्छा बताया है तो हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप इस मौजू पर मज़ीद कोई सवाल पूछना चाहते हैं या कुछ भी शेयर करना चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। आपका बहुत शुक्रिया।